નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ સાતની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ પોથીના ભાગ નંબર ચારના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર બે હમ ભી બને મહાન તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડિયોની અંદર જોઈશું તેમનો સારાંશ પણ અહીં આપેલો છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો प्रश्न नंबर एक सही विकल्प के सामने चोरस बॉक्स में खड़ा का निशान कीजिए नंबर एक नरेंद्र ने लड़के को चमवंतरी दी क्योंकि जवाब से लड़के की चमवंतरी खो गई थी नंबर बी अगर आपके पैसे कहीं खो जाते हैं तो तो जब से आप उसे ढूंढने की कोशिश करेंगे नंबर त्रन आप नियम का अनुपालन कैसे करेंगे जब उसे स्वयं अनुशांसित होकर नंबर चार मुख्य मेहमान के रूप में अगर आप कहीं पर जाते हैं और आप निमंत्रण पत्र भूल गए तो तो जब उसे निमंत्रण पत्र ना होने के कारण क्षमा मांगेंगे नंबर पाँच कप्तान को पूरी टीम खोज रही थी क्योंकि अल्पाहार के लिए जाना था नंबर छह किसी भी क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने के लिए लगातार अभ्यास करते रहना चाहिए नंबर सात हजरत अली प्रामाणिक थे ऐसा किस बात से स्पष्ट होता है वह अपने काम में सिर्फ अपनी चीज़ों का ही इस्तेमाल करते थे नंबर आठ प्रामाणिकता का लक्षण नहीं है जब उसे अपना कार्य दूसरों दुस, से करवाना વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણથી આઠની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે બે હજાર ચોવીસ પચીસ જેમાં બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનની તમે પીડીએફ અને બુક મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે આ કોન્ટેક નંબર પર કોન્ટેક કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણી એપ્લિકેશન ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પરથી મળી જશે પ્રશ્ન એક બ નિમ્નલિખિત વાક્ય કોણ કિસ્સે કહતા હે લીખીએ નંબર એક મેરે પાસ એક ચિથી કહી ગીર ગઈ तो जब उससे लड़का नरेंद्र से कहता है नंबर बी मैं हर मैच तीन बार खेल तीन बार खेलता हूँ तो सचिन तेंदुलकर ने उसने सफलता का रहस्य पूछने वाले व्यक्ति से कहा <स्थाँगा> नंबर त्रन भाई अब तक मैं राजकाज का काम करता था तो हजरत अली ने दो सरदारों से कहा नंबर चार इस बालक की जान बचाना मेरा पहला कर्तव्य है नरेंद्र ने लोगों से कहा नंबर पाँच बेटा मेरे पास तो नियंत्रण पत्र नहीं है महादेव गोविंद रानडे ने स्वयं सेवक से कहा नंबर छ हर एक आदमी को चोरी और हराम खोरी से बचकर चलना चाहिए हजरत अली ने दो सरदारों से कहा प्रश्न बे और प्रश्न के उत्तर लिखिए नंबर एक लड़के ने रोने का क्या कारण बताया तो लड़के ने रोने का कारण बताते हुए उसके पास एक चमतरी थी जो किस कहीं गिर गई और वह नहीं मिली तो माँ उसे बहुत पीटेगी नंबर 2 नरेंद्र बड़ोहोकर किस नाम से प्रसिद्ध हुआ नरेंद्र बड़ोहोकर स्वामी विवेकानंद के नाम से प्रसिद्ध हुआ नंबर 3 द्वार पर रानडे को देखकर स्वागत समिति के सदस्यों ने क्या किया द्वार पर रानड़े को देखकर स्वागत समिति के सदस्यों ने उन्हें आदर पूर्वक मंच की ओर ले जाने का प्रयास किया नंबर चार हजरत अली ने एक मोमबत्ती बुझाकर दूसरी मोमबत्ती क्यों जलाई? तो जवाब अलो नंबर पांच हमारे पुरखों ने क्या कहा है हमारे पुरखों ने कहा है कि सिक्के धन माल की लालसा मत करो माँ गुंड प्रश्न बे ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक बच्चे को बचाने में देरी होती तो क्या होता बच्चों को बचाने में देरी होती तो वह सामने से आ रही मोटर के नीचे आ जाता नंबर बे लोगों की बात सुनकर नरेंद्र ने क्या कहा तो तेमनों जवाब यहाँ अपेलो है नंबर त्रन स्वयं सेवक ने अपने कर्तव्य के बारे में क्या कहा नंबर चार कप्तान ने अपनी सफलता के रहस्य के बारे में क्या कहा नंबर पांच राजकाज का काम किस प्रकार अच्छी तरह से चल सफल चल सकता है त्यारे प्रश्न क प्रश्नों के उत्तर लिखे नंबर एक आदमी कैसे महान बन सकता है नंबर बे सफलता किसे मिलती है नंबर तरन कर्तव्य प्रसंग में नरेंद्र में कौन कौन से गुण नजर आते हैं नंबर चार मुख्य अतिथि को द्वार पर ही रोक देना सही था क्यों? प्रश्न त्रन उदाहरण के अनुसार समानार्थी शब्द देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक ख्याल विचार वाक्य बन से आपका ख्याल अच्छा है नंबर बे प्रयास प्रयत्न वाक्य बन से कुत्ते ने गड्ढे से बाहर निकलने का प्रयास किया नंबर प्रसिद्ध विख्यात पालीताना गुजरात का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है नंबर चार खजाना धन भंडार चोरों ने सारा खजाना लूट लिया पाँच जांच परीक्षण पिताजी हिसाब किताब की जांच कर रहे हैं। नंबर पुरखा पूर्वज हमारे पुरखों ने बहुत संपत्ति बचाई थी प्रश्न 4 परिच्छेद को पढ़िए तो અહીં જે પરિચ્છેદ આપેલા છે જમણે વાચી નીચે આપેલા આ પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે નંબર 1 માતા-પિતાની સેવા કરના મનુષ્ય માત્રકા કર્તવ્ય છે વિધાન મે રેખાંકિત કા અર્થ નહીં હોતા છે સેવા નંબર 2 શુશ્રુસા શબ્દ કા અર્થ હોતા છે માતા-પિતાની સેવા કરના નંબર 3 અભિમાન શબ્દ કા વિલમ અર્થ શું હોતા છે निराभिमान नंबर चार अपकार का बदला अपकार से देना शब्द समूह के लिए एक शब्द है के पर प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक मनुष्य का कर्तव्य क्या है मनुष्य का पहला कर्तव्य माता पिता की सेवा करना है नंबर बे माता पिता संतान का पालन कैसे करते हैं माता पिता बहुत दुख उठाकर और बहुत विपरीत या कर अपने संतान का पालन करते हैं नंबर तरह माता पिता का बदला क्यों चुकाया नहीं जा सकता माता पिता ने संतान पर बहुत सारे उपकार किए हैं इसीलिए माता पिता के उपकारों का बदला चुकाया नहीं जा सकता नंबर चार कौन कृतज्ञ होता है जो मनुष्य विद्या यौवन और धन के अभिमान में माता पिता का सम्मान और शुश्रूषा नहीं करता वह महाकृतज्ञ है नंबर पाँच क्या करने से विद्या निष्फल जाती है विद्या प्राप्त करने भी जो गुरु की शिक्षकों की सेवा में मन नहीं लगाते उनकी विद्या निष्फल हो जाती है प्रश्न पाँच आपके या आपके परिवार के साथ घटित कोई घटना या प्रसंग के बारे में लिखिए तो तमो जवाब अँ आपेलो जो तब जी सको प्रश्न पाँच ब आपके પ્રેરણા સ્ત્રોત મહાપુરુષ કા જીવન પ્રસંગ લેખીએ તો તેમનો જવાબ પણ અહીં આપેલા છે તેમના ગાંધીજીના જીવન પ્રસંગ વિશે પ્રશ્ન છ પરિચ્છેદ ખો પટકર અનુલેખન કીજે તો અહીં તમારે જે પ્રશ્ન આપેલું છે તેમને તમારે સારા અક્ષરે લખવાનો છે પ્રશ્ન સાત ઉચિત વિરામ ચિહ્ન લગા કર પરિચ્છેદ ફીરસે લખીએ તો અહીં વિરામ લગાવી અને પરિચ્છેદ આપણે વ્યવસ્થિત લખવાનો છે અહીં બીજો પરિચ્છેદ પણ અહીં તમને નીચે આપેલો છે પ્રશ્ન આઠ નિમ્નલિખિત પરિમાણવાચક ઓર સાર્વનામિક વિશેષણો કો તાલિકા મેં વર્ગીકૃત કરકે વાક્ય મેં પ્રયોગ કીજે પરિમાણવાચક વિશેષણ દો લિટર કૂચ પચાસ ગ્રામ થોડા सार्वनामिक विशेषण यह वह मेरा कोई तो वाक्य महेश ने बे लीटर दूध लिया यह किताब राकेश की है वह पेड़ के नीचे बैठा है जियान ने कुछ पुस्तकें खरीदी बर्तन में पचास रू पचास ग्राम घी था मुझे थोड़ा पानी चाहिए कल मेरा जन्मदिन है मैंने सबको बुलाया पर कोई नहीं आया प्रश्न आठ ब निम्नलिखित वाक्यों में से परिमाणवाचक विशेषण को में लिखिए नंबर एक तीन मीटर कपड़ा दीजिए तीन मीटर नंबर आस्था ने चाय में थोड़ी सी चीनी डाली थोड़ी नंबर ज्यादा चॉकलेट खाना हानिकारक है ज्यादा प्रश्न आठ क निम्नलिखित वाक्यों में से सार्वनामिक विशेषण कोष्टक में लिखिए नंबर एक वे लड़के खेल रहे हैं वे नंबर बे यह फूल कितना सुंदर है यह नंबर त्रन वह किताब इधर रख दो वह प्रश्न नौ निम्नलिखित विषयों के बारे में आपने कक्षा में जो चर्चा की है उसके बारे में लिखिए पक्षी बोल पाते तो पेड़ों की कटाई के विषय विषय में वे आपसे क्या कहते तो तेम जवाब आप जो सको नंबर बे यदि धरती बोल पाती तो मनुष्य के बारे में ईश्वर से क्या शिकायत करती તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોની જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે